सो गाइस मेरी हीरो एक्सट्रीम 125R में फिर से एक प्रॉब्लम आ गई है। ये चुप है। अब इसकी जो चेन है ना उसमें से काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रही है। फ़िलहाल बाइक की जो थर्ड सर्विसिंग वो पेंडिंग है और आज मैं उसको कराने जा रहा हूँ। तो इस वीडियो में सारा कुछ आपको बताऊंगा कि सर्विसिंग कॉस्ट क्या होता है और मेरी वो प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। ओके, सो हेलो एवरीवन, आई एम अभिषेक एंड यू आर वाचिंग अभिषेक एक्सट्रीम। सो गाइस, आज मैं अपनी हीरो एक्सट्रीम 125R को लेकर शोरूम जा रहा हूँ क्योंकि इसकी थर्ड सर्विसिंग होनी है। अब इसमें जो चेन प्रॉब्लम आई वो सॉल्व होती है नहीं और थर्ड सर्विसिंग की कॉस्ट क्या होती है सारा कुछ आपको मैं इस वीडियो में बता दूंगा। सो वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो शुरुआत करते हैं वॉक राउंड से। तो यहाँ पर आपको मेरी हीरो एक्सट्रीम 125R दिख रही होगी और इसकी थर्ड सर्विसिंग हो गई है जो कि फ्री होती है। ओके, ये हो गई है, सारा कुछ आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल बाइक काफ़ी ज़्यादा चमचमा रही है पर कैमरा क्वालिटी उतनी खास नहीं है। गाइस क्या कर सकते हैं, ठीक है, और सब कुछ छोड़ो। तो गाइस थर्ड सर्विसिंग हो गई और जैसा कि आपने वीडियो के स्टार्टिंग में देखा मुझे एक प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा था। इसकी चेन से काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, ठीक है, हमारे मतलब आपको मत सिखा। सो गाइस आप देख सकते हैं इसकी चेन से आवाज़ आ रही थी। अब ये क्यों आ रही थी आप देख सकते हैं। हीरो एक्सट्रीम 125R की जो चेन पॉकेट होता है ना वो पूरा ओपन होता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर भी चेन दिख रही है, यहाँ नीचे भी आपको चेन दिख रही है, ये देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी चेन काफ़ी ज़्यादा ओपन रहती है। इसको मेंटेन करना ही ज़रूरी होता है, अगर नहीं करेंगे तो इसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आएगी। तो गाइस हुआ ये, मेरी बाइक कुछ दिन पहले मतलब बारिश हुई थी तो पानी में खड़ी रही। उसके बाद जहाँ पर मैं रहता हूँ वहाँ पर अभी रोड कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है तो काफ़ी ज़्यादा धूल मिट्टी इसकी चेन में चिपक गई थी। चेन काफ़ी ज़्यादा गंदी हो गई थी इसलिए चेन से आवाज़ आ रही थी। तो किसने बोला था? लो सुना क्या? ये भी मेरी गलती है। नहीं भाई मेरी गलती है। नहीं मेरी गलती है। नहीं बाबा नहीं मेरी गलती। फिलहाल थर्ड सर्विसिंग के बाद चेन क्लीन करवा ली है मैंने वहीं से शोरूम से और चेन लीक हो गई है और अब चेन में से किसी भी प्रकार की यहाँ पर आवाज़ नहीं आ रही है। यहाँ पर चेन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गई है और चेन के साथ साथ मेरी बाइक का इंजन भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गया है। यहाँ पर थर्ड सर्विसिंग हो चुकी है। तो मैं आपको बता दूं मैंने इसमें क्या क्या करवाया। तो इसमें मैंने चेन ल्यूक एंड चेन क्लीन करवाई, बाइक वॉश होती ही है और सारे पार्ट्स में यहाँ पर ग्रीस वगैरह ऑयलिंग हो गई है। अब इसका जो इंजन ऑयल है वो मैंने चेंज नहीं कराया है शोरूम से, बल्कि बाहर से करवा लिया है। जी हाँ, शोरूम का जो हीरो वाला इंजन ऑयल है वो मैंने इसमें नहीं डलवाया है। अगर आप जानना चाहते हैं कि मैंने यहाँ पर किस ब्रांड का इंजन ऑयल यूज़ किया अपनी हीरो एक्सट्रीम 125R में, तो ऊपर आई बटन में आपको वीडियो दिख जाएगी, आप जाकर उसको चेकआउट कर सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक डाल दूंगा या फिर लास्ट में वो वीडियो मिल जाएगी कुछ टाइम बाद, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने चेन इंजन ऑयल यहाँ पर चेंज नहीं कराया है, वहाँ से बाहर से कराया है। अब मैंने सिर्फ इसमें चेन ल्यूक एंड चेन क्लीन कराई है और बाकी ग्रीस वगैरह ऑयलिंग हुई है, बाइक वॉश हुई है। तो यहाँ पर मेरा कॉस्ट क्या आया है चलो मैं आपको बिल में बता देता हूँ कि यहाँ पर इतना भी कराने के बाद यहाँ पर जो फ्री का जो रहता है उसमें मेरा कॉस्ट क्या आया, क्योंकि चेन ल्यूक एंड क्लीन का यहाँ पर कॉस्ट लगता है। सो गाइस यहाँ पर आपको टैक्स इनवॉइस दिख रहा होगा जो कि रचना इंटरप्राइजेज से बाइक ली तो उसका है। यहाँ पर मैंने थर्ड सर्विसिंग करवा ली बाइक की और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसमें क्या क्या करवाया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको सारा कुछ दिख जाएगा, ये देखो यहाँ पर आपको सारा कुछ दिख जाएगा और यहाँ पर आपको कॉस्ट दिख जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना टोटल हुआ, यहाँ पर 0 रुपये। जी हाँ गाइस, यहाँ पर मैंने जो भी अपनी बाइक में करवाया है मतलब चेन ल्यूक एंड क्लीन, वॉशिंग, नट बोल्ट टाइट हुए और बाइक में ग्रीसिंग एंड ऑयलिंग हुई है, उसकी मुझे 0 रुपये पे करने पड़े क्योंकि ये मेरी थर्ड सर्विसिंग थी जो कि फ्री थी। ओके, अब इंजन ऑयल मैंने बाहर से डलवाया है तो उसको मैं पहले ही बता चुका हूँ आपको वीडियो में पीछे सारा कुछ। ओके, तो यहाँ पर मैंने बाइक का सारा मेंटेनेंस करवा लिया और जिसके मुझे सिर्फ 0 रुपये पे करने पड़े हैं क्योंकि मैंने इंजन ऑयल शोरूम से यहाँ पर परचेस नहीं किया था, नहीं डलवाया था। ओके, तो आप देख सकते हैं इस बाइक को मेंटेन करना काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आसान हो सकता है। बस आपको बाइक को यहाँ पर मेंटेन रखना है। ये बाइक आपको ज़्यादा एक्स्ट्रा कॉस्ट मैं खर्चा करवाने वाली में से नहीं है गाइस। ओके, क्या बात है सर। और इसका माइलेज भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है गाइस, ऑलरेडी वीडियो में बता चुका हूँ। इसमें मैं बता देता हूँ कि ये बाइक मुझे 55 से 50 का माइलेज इजीली दे देती है। सो गाइस अगर आपके पास हीरो एक्सट्रीम 125R है तो आप नीचे कमेंट में बता सकते हैं आपको कितना माइलेज यहाँ पर मिलता है। ओके, सो गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ उस बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है ना तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पर वीडियोस बना दूंगा और लास्ट में कुछ वीडियोस आएंगी उनको भी चेकआउट करना। ओके, मैं आपसे वहीं पर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय।